हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इजी सॉल्यूशन मोटर स्पोर्ट्स में। अगर आपके पास एथर 450X है और उसमें पीछे के टायर में से आवाज़ आ रही है, बेल में से आवाज़ आ रही है, तो किस तरीके से हम बंद कर सकते हैं और कितनी प्राइस होगी वो सारी डिटेल मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल, क्योंकि एथर की मेंटेनेंस के बारे में सारी वीडियो मैं इसी चैनल पर लाता रहता हूँ। अब हम पीछे के टायर की आवाज़ की बात करें तो मेनली आवाज़ बेल्ट से आती है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। ये प्राइमरी बेल्ट है, ये प्राइमरी बेल्ट से मोस्टली आवाज़ आती है। तो जब भी इसका रीज़न क्या है, तो जब भी ये बेल्ट पुरानी होती है तो फ्रिक्शन की वजह से इसमें से आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाती है। तो हमें इसके आवाज़ बंद करनी है तो हमें क्या कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसका लुब्रिकेंट स्प्रे आता है वो लगा देना है। अगर आपके पास स्पेशली लुब्रिकेंट नहीं है उसका बेल्ट का, तो आप WD-40 भी यूज़ कर सकते हैं, जो आराम से हार्डवेयर या डिमांड में मिल जाएगा। तो हमें WD-40 का स्प्रे लाकर, ये सेकेंडरी बेल्ट है और ये प्राइमरी बेल्ट है, दोनों में लगा देना है। तो आपकी 99% आवाज़ बंद हो जाएगी। तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये स्प्रे लगा के आप आराम से उसका आवाज़ को बंद कर सकते हैं। फिर भी अगर हम ये लुब्रिकेंट लगाते हैं, ये सेकेंडरी बेल्ट है, तो फिर भी ये आवाज़ बंद नहीं होती है, तो हमें क्या करना है कि बेल्ट चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि बेल्ट ज़्यादा डैमेज हो चुका होगा या ख़राब हो गया होगा तो हमें बेल्ट ही चेंज करना पड़ता है। तो अगर प्राइस की बात करें हम, तो आप देख सकते हैं प्राइमरी जो बेल्ट आता है इसकी प्राइस 3500 रुपये है, लेबर इंक्लूड नहीं है इसमें। और अगर सेकेंडरी बेल्ट चेंज करवानी है तो 2000 रुपये का बेल्ट आता है सेकेंडरी बेल्ट। तो अप्रोक्सीमेटली मेन प्रॉब्लम प्राइमरी जो बेल्ट आता है उसमें होती है। तो 3500 और लेबर इंक्लूड करे तो 500 रुपये जैसा लेबर चार्ज लगता है। तो अराउंड 4000 रुपये में आपका बेल्ट चेंज हो जाएगा और प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। और ऐसे ही नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।